A very warm welcome to all the students of class 10th. Myself Shivani from St. Javier's High School, Silver Parbury Village. Today we are going to start topic sexual reproduction from the chapter How Do Organisms Reproduce? This is the first chapter of term 2nd. Most common method of reproduction in plants and animals. Sexual reproduction is the most common mode of replication in or reproduction in higher plants and animals, in which two parents are involved, and in these two parents, one parent is male and another parent is female. Organisms with male reproductive organs are called males, while organisms with female reproductive organs are called females. Male reproductive organs including penis, testes, so the organisms who are having these organs will be male, and females will be having vagina. Morphologically, distinct type of specialized reproductive cells called gametes fuse together to form zygote. In the class, I have already shown you that from the male sperms come and from the female egg comes, and these both fuse to form zygote. So, male sperm is N, female's egg is N, means they both are haploid. While fusing, they form zygote, and zygote is 2N, means diploid. Female's ovum, egg, it is the female gamete, and male sperm is the male gamete which fuse to form zygote. Both gamete contains half the chromosome 23 than the chromosome of normal cells. While discussing sexual reproduction earlier, we have discussed that the other normal cells in our body, because our body is diploid, the most of the cells are diploid in condition, except our gamete cells nature. Male gamete is motile and smaller in size and are produced in large number, while female gametes are non-motile, larger in size and are produced in smaller number. Male gametes motile hote hain. Motile means they can move, and but their size is very smaller. So because of this smaller size, they are produced in very large number. While female gamete is non-motile in size and are producing one a smaller number, means one or two eggs only produced. Now next we are going to discuss about the organisms. If male and female reproductive organs are present on two different individuals, then the organisms will be called as dioecious or monosexual. If both the reproductive organs, male and female reproductive organs, are present in the single individual, then that organism can be called as monoecious or bisexual. Now we are going to discuss about the topic sexual reproduction in flowering plants. Flower are the reproductive parts of a flowering plant. यानी कि plant के अंदर जो organ reproduction करते हैं, that is flower. Flower five shoots. Flower अगर आप देखेंगे तो stem की modification होती है. Flower has four whorls at the nodes. अगर आप nodes पे देखोगे तो flower के चार whorls निकले होते हैं. First two whorls or the outermost whorls are called the non-reproductive whorls. जो बाहर की तरफ फ्लावर के whorls होते हैं, they are non-reproductive and they are called as calyx, sepals and corolla petals. The inner two whorls are androecium, stamen and gynoecium, carpel or pistil, the reproductive whorls. जो अंदर की तरफ दो reproductive whorls होते हैं, जिसको क्या कहते हैं, androecium और जिसके अंदर क्या होता है, स्टेमेन. स्टेमेन इज द मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट एंड सेकेंड इज गाइनोशियम विच इज कार्पल और पिस्टिल इज द फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन ऑफ द फ्लावर. देन व्हाट आर द यूनिसेक्सुअल फ्लावर, फ्लावर विच हैव आइदर पिस्टिल और स्टेमेन. यानी कि फ्लावर जिसके पास या तो सिर्फ पिस्टिल होगा या तो स्टेमेन होगा, उसे हम क्या कहेंगे, यूनिसेक्सुअल फ्लावर. इसके एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, जैसे कॉर्न, पपाया, वाटरमेलन, स्टेमेन एंड पिस्टिल. जिस फ्लावर के पास एक ही सिंगल फ्लावर में स्टेमेन एंड पिस्टिल दोनों होगा, उसे हम क्या कहेंगे, बाइसेक्सुअल फ्लावर. फॉर एग्जाम्पल हिबिस्कस, पी, मस्टर्ड, रोज, पेटूनिया एटसेट्रा. So next we are going to discuss parts of a flower. It consists of four sets of floral parts. So
we are going to discuss individually one by one. First of all, the first part of a flower is thalamus or receptacle. Flowers generally bears a long or short axis. अगर आपने flower देखा होगा तो कुछ कुछ flower की axis जो है छोटी होती है, कुछ की बड़ी होती है. तो axis के दो part होते हैं. एक होता है स्टॉक ऑफ द फ्लावर, जैसे जो फ्लावर की जो डंडी होती है, जैसे आप डायग्राम में देख रहे हो, जिससे हम फ्लावर को पकड़ते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, पेडिसल. एंड द सोलन पार्ट ऑफ द फ्लावर इज कॉल्ड एज थैलेमस और रिसेप्टिकल. सेकेंड इज कैलिक्स. आउटर मोस्ट वर्ल्ड इंडिविजुअल यूनिट्स आर कॉल्ड. अगर आप यहाँ तो सब कुछ क्योंकि ब्लैक कलर से दिख रहा बना हुआ है, लेकिन जो सेपल जहाँ पे लिखा हुआ है, जो अगर आप सेपल देखोगे तो सबसे बाहर का फ्लोरल पार्ट वही है फ्लावर के अंदर, और उसकी एक इंडिविजुअल यूनिट को हम क्या कहते हैं, सेपल कहते हैं. यूजुअली इनका कलर ग्रीन होता है, यानी कि मोस्ट ऑफ द फ्लावर के जब आप सेपल देखोगे तो वो ग्रीन कलर के होते हैं, बट समटाइम्स कुछ फ्लावर के अंदर ये कलर्ड सेपल्स भी मिलते हैं. प्रोटेक्ट्स द फ्लावर इन बड स्टेज. जब फ्लावर स्टेज होता है, यानी जब फ्लावर कली होता है, तब जो कैलिक्स होता है वो उसको प्रोटेक्शन करने का काम करता है, क्योंकि वो उसके सारे पार्ट्स को होल्ड करके रखता है. द नेक्स्ट पार्ट ऑफ अ फ्लावर इज कोरोला, दैट इज द इनर वर्ल्ड कंसिस्ट ऑफ पेटल्स. कोरोला जो है वो फ्लावर का इनर फ्लोरल पार्ट होता है, और उसका जो इंडिविजुअल यूनिट है वो क्या है, पेटल्स, जिसको हम हिंदी में पंखुड़ियाँ कहते हैं फ्लावर्स की. पेटल्स में भी वाइट और ब्राइटली कलर. तो पेटल्स क्या कहते हैं, जो वाइट फ्लावर्स में आप देखेंगे व्हाइट कलर के होते हैं, ज्यादातर फ्लावर्स के अंदर ब्राइटली कलर्ड होते हैं. अट्रैक्ट्स इंसेक्ट टूवर्ड्स फ्लावर फॉर पॉलिनेशन. पॉलिनेशन की जो प्रोसेस होती है, जहाँ पे इंसेक्ट्स आके फ्लावर पे बैठ के उसका नेक्टर सक करते हैं, इसको जिसको हम पॉलिनेशन कहते हैं, इसके लिए पेटल्स ही रिस्पॉन्सिबल होती है. प्रोटेक्ट्स रिप्रोडक्टिव वर्ल्स एट द बड स्टेज. जो अंदर का एंड्रोशियम एंड गायनोशियम पार्ट ऑफ द फ्लावर है, उसको प्रोटेक्ट करने का काम बडिंग स्टेज पे करता है कोरोला. नाउ यू कैन सी पार्ट्स ऑफ द फ्लावर डायग्राम. द एक्सेस ऑफ द फ्लावर एज ऑलरेडी टोल्ड इज कॉल्ड एज पेटिसल. ऊपर आप देख रहे हैं एक सोलन पार्ट है, जिसको हम कहते हैं थैलेमस या रिसेप्टिकल. उसके ऊपर आप देख रहे हो सेपल बने हुए हैं, और उसके ऊपर आपको पेटल्स दिख रहे होंगे. पेटल्स के अंदर अगर आप देखोगे तो ध्यान से आपको एंथर एंड ओवरी दिख रही होगी. तो एंथर के भी दो पार्ट होते हैं, जहां पे आपको ब्लैक कलर का ऊपर वाला पार्ट दिख रहा है सोलन वाला, वो एंथर है, और उसकी जो डंडी है उसे हम कहते हैं फिलामेंट. एंथर प्लस फिलामेंट फॉर्म्स द स्टेमेन इन द प्लांट. एंड नेक्स्ट यू फीमेल का जो कार्पल या पिस्टिल, जब आप देखोगे तो कार्पल या पिस्टिल के तीन पार्ट होते हैं. सबसे पहला ऊपर वाला पार्ट, जिसे हम कहते हैं स्टिग्मा, जहां पे कि इंसेक्ट आके सॉरी जहां पे पॉलन ग्रेन आके लैंड करते हैं, उसे हम कहते हैं स्टिग्मा. फिर पॉलन ग्रेन अंदर जाते हैं एक पतली सी डंडी से, जिसे हम कहते हैं स्टाइल, और जाके वो ओवरी के अंदर जो एग होता है उसके अंदर फ्यूज कर लेते हैं. ठीक है, सो दीज आर द पार्ट्स ऑफ फ्लावर. नेक्स्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द एंड्रोशियम एंड गायनोशियम, वेयर एक्चुअल रिप्रोडक्शन टेक्स प्लेस इनसाइड द फ्लावर. Now students, I have taken a hibiscus flower and we will dissect its various parts to study its floral parts. So you can see this is the long stalk of the flower known as pedicel. This swollen part is thalamus or receptacle. This green color is sepals. This brightly red color are petals. And this you can see anther. After dissecting, I will show you the carpel or pistil also. So after dissection, you can see the various parts of the hibiscus flower which we were discussing. Next, we are going to discuss about the androecium. So students, now we are going to discuss about androecium. Androecium is the main reproductive part of a flower. Individual units are called stems. To your left, you can see the figure of anther. The lobe structure and the stalk of the anther is called as filament. In the next figure, anther is being cut, the top portion, and inside the anther you can see there are four lobes. These are called as pollen sacs,
in which yellowish color pollen grain are filled up. Stamen has a thread-like filament at the free end of which is attached the four-lobed anther. Anther has four pollen sacs, one in each lobe. यानी कि एंथर के अंदर चार पॉलन सैक होते हैं चार लोब के अंदर. एंथर प्रोड्यूसेस येलोइश पॉलन रिंग्स विच कंटेन मेल गैमेट्स. एक्चुअली एंथर इज नॉट द मेल गैमेट. एंथर प्रोड्यूसेस येलोइश पॉलन रिंग विच इनफैक्ट कंटेन्स द मेल गैमेट. नेक्स्ट इज गाइनोशियम. गाइनोशियम इज द फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट ऑफ द फ्लावर. इंडिविजुअल यूनिट्स आर कॉल्ड द कार्पल्स और पिस्टिल्स. यानी कि जो गाइनोशियम होता है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट ऑफ द फ्लावर होता है. उसकी एक यूनिट जो है वो कार्पल या पिस्टिल उसको कहते हैं. इट बियर्स द फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कॉल्ड कार्पल. तो उसके अंदर क्या होता है फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन. नंबर ऑफ कार्पल्स मे बी वन और मेनी. यानी कि जो कार्पल प्रेजेंट होता है ये कार्पल का नंबर वन भी हो सकता है या वन से ज़्यादा भी हो सकता है. एंड इट कैन आइदर फ्यूज और फ्री. यानी कि ये जो कार्पल होता है वो आपस में अगर कई कार्पल जब प्रेजेंट होते हैं तो वो फ्यूज भी हो सकते हैं या फ्री भी हो सकते हैं दूसरे से. कार्पल कंसिस्ट ऑफ थ्री पार्ट्स. अ बेसल स्वोलन पोर्शन कॉल्ड ओवरी. नैरो स्टॉक वन टू मेनी लोब फ्लैटेंड डिस्क लाइक स्ट्रक्चर कॉल्ड द स्टिग्मा एट द टॉप. अगर आप गाइनोशियम का स्ट्रक्चर देखेंगे यानी कार्पल या पिस्टिल का आपको तीन पार्ट दिखेगा. जो सबसे ऊपर होता है उसे कहते हैं स्टिग्मा और स्टिग्मा के ऊपर ही आके जो पॉलन ग्रेन होता है वो लैंड करता है. फिर उसका सेकंड पार्ट होता है स्टाइल्ड. एक स्टॉक लाइक पोर्शन होता है मतलब डंडी लाइक पोर्शन होता है जहाँ से स्टिग्मा पे पॉलन ग्रेन जब लैंड करता है तो वो स्टाइल के थ्रू ही अंदर ओवरी की तरफ मूव करता है. और सबसे बेसल स्वोलन पोर्शन और ओवरी. ओवरी एकदम बेस में प्रेजेंट है जो स्वोलन होती है. ओवरी सराउंडेड बाय एन आउटर वॉल विच मे बी डिवाइडेड इनटू चैम्बर्स एंड दीज चैम्बर्स कंटेन्स ओव्यूल्स विच कंसिस्ट ऑफ ए हैप्लॉयड एग फीमेल गैमेट एंड अदर एसोसिएटेड सेल. अब ओवरी के बाहर भी एक आउटर वॉल प्रेजेंट होती है जो कि चैम्बर्स में डिवाइडेड होती है और इन चैम्बर्स के अंदर ओव्यूल्स प्रेजेंट होते हैं और ओव्यूल्स के अंदर जो एग होता है वो प्रेजेंट होता है जो कि फीमेल गैमेट होता है और फीमेल गैमेट के अलावा वहाँ पर और एसोसिएटेड सेल्स भी प्रेजेंट होते हैं. So you can see the structure of gynoecium in which you are seeing the carpal or pistil. The top portion is called as stigma which is the sticky structure that receives the pollen grain. Second, the stalk of the carpal is called as style. It is hollow and provides a passageway for the male gametes to reach the female gametes, the eggs. यानी कि style क्या है अंदर से hollow होता है वो एक रास्ते की तरह act करता है जहाँ से stigma पे जो present होता है pollen grain वो वहाँ से अंदर फीमेल गैमेट्स की तरफ बढ़ सके. थर्ड पोर्शन आप देख रहे हैं जो कि स्वोलन पार्ट है दैट इज द ओव्यूल. ठीक है ओवरी है. ओवरी के अंदर क्या है ओव्यूल है और ओव्यूल के अंदर आप देख रहे हैं कि दो पोलर न्यूक्लियाई है जिसमें से दो में से एक पोलर न्यूक्लियाई जो है वो पॉलन ग्रेन के साथ फ्यूज करता है और फ्यूज करके सीड बनाता है और बाकी जितने भी आप सेल देख रहे हैं जितने भी अदर सेल हैं वो डीजेनरेट हो जाते हैं. ठीक है बट टू पोलर न्यूक्लियाई एंड एग सेल टुगेदर आर कॉल्ड एज फीमेल गैमेट्स. और सबसे लास्ट में आप ओवरी से देख रहे हैं इंटीग्रूमेंट्स जो है वो निकले हुए. इन फ्लावरिंग प्लांट्स न्यू सीड इज फॉर्म्ड व्हेन द मेल गैमेट प्रेजेंट इन पॉलन ग्रेन्स फ्यूजेस विद द फीमेल गैमेट इन द ओव्यूल. दिस हैपेंस इन टू स्टेप्स दैट इज पॉलिनेशन एंड फर्टिलाइजेशन. यानी कि जो भी फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं उसमें सीड जब बनता है तो सीड बनने के पहले जो मेल गैमेट होता है जो कि पॉलन ग्रेन में प्रेजेंट होता है एंड द फीमेल गैमेट जो कि ओवरी के अंदर ओव्यूल में प्रेजेंट होता है इन दोनों के फ्यूजन के बाद ही सीड बनता है. और ये बनने का दो स्टेप है. पहला स्टेप है पॉलिनेशन. पॉलिनेशन होने के बाद होता है फर्टिलाइजेशन. सो स्टूडेंट्स दैट्स इट फॉर टुडे. इन द नेक्स्ट वीडियो वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट पॉलिनेशन एंड फर्टिलाइजेशन. टिल देन टेक केयर. स्टे होम. स्टे सेफ.